नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, आप सब कैसे हैं? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। खाना खाते ही खट्टी डकारें और सीने में जलन शुरू हो जाती है। इसके लिए किचन में मौजूद इन मसालों से फौरी आराम पाएँ। तेज़ाबियत और गैस का घरेलू इलाज। नाज़रीन कराम, खाने की गलत आदत या ज़्यादा खाने की आदत की वजह से हमारा निज़ाम बहुत ज़्यादा मुतासर होता है। तेज़ाबियत का मसला ख़राब हाजमे की वजह से शुरू होता है। आजकल बहुत से लोगों को तेज़ाबियत का सामना करना पड़ रहा है। ये मसला संगीन नहीं है, लेकिन इस मसले में गले से लेकर सीने तक जलन होती है, जिसकी वजह से इंसान बाज़ औक़ात बेचैन रहता है। इसके अलावा तेज़ाबियत की वजह से मतली और कै का मसला भी हो सकता है। तेज़ाबियत की और भी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, जैसे मेटाबॉलिज़्म का कमज़ोर होना, तेल और मसालों का ज़्यादा इस्तेमाल, खाली पेट चाय और कॉफ़ी पीना। आइए आपको कुछ ऐसे घरेलू टोटके बताते हैं जिनके ज़रिए आप तेज़ाबियत के मसले से निजात पा सकते हैं। एलोवेरा का जूस। नाज़रीन कराम, आप तेज़ाबियत से निजात के लिए एलोवेरा का जूस पी सकते हैं। ये मैदे के लिए बहुत मुफीदमंद साबित होता है। इसमें पाए जाने वाले एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट खसूसियात तेज़ाबियत को दूर करने में मदद देते हैं। आप घर पर एलोवेरा का जूस बनाकर पी सकते हैं। इसके लिए आप एलोवेरा के पत्ते को काट कर इसमें से जेल निकाल कर पानी में मिला दें। इसे पानी में अच्छी तरह मिक्स करें। इसके बाद इस मिक्सचर को पी लें। अदरक। आप तेज़ाबियत से निजात के लिए अदरक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसमें पाए जाने वाले अद्वियाती खवास कई मसाइल से निजात दिलाने में मदद देते हैं। अदरक को गैस के मसाइल में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद समझा जाता है। आप अदरक को गर्म पानी में उबाल कर या गर्म पानी में शहद मिलाकर भी पी सकते हैं। दारचीनी। नाज़रीन कराम, आप तेज़ाबियत से निजात के लिए दारचीनी खा सकते हैं। दारचीनी को गर्म पानी में डालें, फिर इस पानी में थोड़ा सा शहद मिला दें। इसे कहवे की तरह पी लें। तेज़ाबियत के मसले से आपको काफ़ी आराम मिलेगा। तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्तों में भी बहुत से दवाओं की खुसूसियात हैं। नज़ला ज़ुकाम और खांसी से निजात दिलाने के अलावा तेज़ाबियत के मसले में भी बहुत फ़ायदेमंद समझा जाता है। तुलसी के पत्तों को पानी में उबालें। इसके बाद पत्तों का पानी छान लें। आप पानी पी सकते हैं। तेज़ाबियत के मसले में काफ़ी आराम मिलेगा। सेब का सिरका। सेब का सिरका सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद समझा जाता है। एक गिलास पानी में 2 चम्मच एप्पल साइडर सिरका मिलाकर पी लें। इस पानी को पीने से मैदा भी साफ़ होगा और गैस का मसला भी नहीं होगा। लीमू। नाज़रीन कराम, आप तेज़ाबियत से निजात के लिए लीमू का इस्तेमाल कर सकते हैं। तेज़ाबियत के मसले में भी इसे बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद समझा जाता है। आप लेमनेड में बेकिंग सोडा मिला दें। दोनों चीज़ों को मिलाकर पानी पी लें। इससे तेज़ाबियत से काफ़ी आराम मिलेगा।